हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो गाइस। आज हम जानेंगे कोफोल सिरप के बारे में। तो चलिए जानते हैं इसकी यूजेस, इसके डोजेस। कोफोल सिरप एक आयुर्वेदिक सिरप होता है या कफ रिलीवर होता है, यानी कि जैसे किसी व्यक्ति को, इंसान को, उसके गले में खराश हो गई हो, कफ जम गया हो, बलगम जम गया हो, तो यह कफ को रिमूव करता है, उसको ढीला करके उसको बाहर निकालता है कफ के थ्रू। जैसे कि 80 ml का ये होता है और ये एक आयुर्वेदिक सिरप होता है। जैसे कि इसके साइड इफ़ेक्ट तो बहुत कम होते हैं और यह एक बेहतरीन आयुर्वेदिक सिरप होता है। जिस किसी पेशेंट को खांसी आ रही हो, बलगम आ रहा हो, तो वो यह सिरप यूज़ में ले सकता है। चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो लाइक कर दें।